आज हम एक साइट पे आए हैं। ये देखिए, ये लगभग 2-3 फ्लोर का प्लान है, जैसा कि इसके कॉलम से ही लग रहा है। ये चारों तरफ से जो कंक्रीट का एक तरह से दीवार टाइप में खड़ा किया गया है, क्योंकि यहाँ आसपास पानी लग जाता है, जिससे ये बेसमेंट में मकान बन रहा है। और यहाँ पे देखिए ये तोड़ा गया है, क्योंकि ये बाहर यहाँ से निकल गया है, बाहर निकला हुआ है। तो यहाँ पे ये मसाला देखिए, थोड़ा सा सीमेंट का मसाला बना के और छापा जा रहा है। बगल में आपको बोरिंग हो रहा है।